बच्चों, कैसे हैं आप? उम्मीद करती हूँ आप बढ़िया और एकदम मज़े में होंगे। तो चलिए मज़े मज़े में पढ़ते हैं क्रिया के बारे में। क्रिया जिसे कहते हैं वर्ब। क्रिया को क्या कहते हैं? वर्ब। तो वर्ब किसे कहते हैं बच्चों? कार्य के करने या होने का बोध कराने वाले शब्द क्रिया कहलाते हैं। आइए चित्र को माध्यम बनाएं। चित्र बेहद खूबसूरत हमारे सामने। तो चित्र में क्या है बच्चों? गाँव में मेला लगा हुआ है। सभी लोग मेले में घूम रहे हैं। वहाँ तरह तरह की चीज़ें बिक रही हैं। बांसुरी वाला बांसुरी बेच रहा है, बच्चे झूला झूल रहे हैं। मेले में सभी बहुत खुश हैं। तो आपने ध्यान दिया होगा कि मेले में सभी कुछ ना कुछ क्रिया कर रहे हैं। तो आइए बताते हैं कौन से शब्द। जैसे लगा हुआ है, घूम रहे हैं, बिक रही है, बेच रहा है, झूल रहे हैं और हैं। ये सारे शब्द क्या है? ये किसी न किसी काम के करने या होने की जानकारी दे रहे हैं या इससे जानकारी मिल रही है। ऐसे शब्दों को क्रिया कहते हैं। अर्थात जो शब्द किसी काम के करने या होने की जानकारी दे उसे क्रिया कहते हैं। अब कर्ता के विषय में भी जान लेते हैं। कर्ता यानी कि काम करने वाले को कर्ता कहते हैं। जैसे मछलियाँ तैर रही हैं, तो यहाँ तैरने का काम कौन कर रहा है? मछलियाँ। तो मछलियाँ क्या है? कर्ता है। ठीक है, तो इस वाक्य में मछलियाँ कर्ता है क्योंकि उनके द्वारा काम हो रहा है। अब जानते हैं धातु क्या है। तो बच्चों क्रिया के मूल रूप को धातु कहते हैं। जैसे हंस, उड़, चल, देख, रख, उठ। ठीक है, जैसे उड़ जो है वो धातु है। क्या है ये? धातु। अब इसमें ना प्रत्यय जोड़कर उड़ में ना प्रत्यय जोड़ा तो बन गया उड़ना। अब ये बन गया हमारा क्रिया शब्द। ठीक है बच्चों, तो सबसे पहले धातु की पहचान की जाती है, उसमें ना प्रत्यय जोड़कर क्रिया शब्द बनाए जाते हैं। अब जानेंगे हम क्रिया के भेद यानी कि टाइप्स ऑफ वर्ब। तो क्रिया के दो भेद होते हैं, सकर्मक क्रिया और अकर्मक क्रिया। आगे बढ़ते हैं इस पाठ में बच्चों। सबसे पहले समझ लेते हैं सकर्मक क्रिया क्या है। सकर्मक, स यानी कि साथ, किसके? कर्म के साथ। तो जिन क्रियाओं का कर्म होता है यानी कि जिन क्रियाओं में कर्म मौजूद होता है उन्हें सकर्मक क्रिया कहते हैं। जैसे सूरज संतरे खाता है, तो सूरज क्या है? आपका संज्ञा हो गया। ठीक है, खाता है आपकी क्रिया हो गई। अब बीच में क्या बच गया? जो बच गया वो कर्म हो गया। ठीक है, तो इसमें कर्म मिल गया, आपको मिल गया ना इस वाक्य में। तो ये सकर्मक क्रिया का उदाहरण है। तो इस वाक्य में क्रिया के साथ कर्म का प्रयोग हुआ है, अतः यह सकर्मक क्रिया है। खाना, तोड़ना, पढ़ना, खेलना, जाना आदि सकर्मक क्रियाएं होती हैं। सकर्मक क्रिया में क्रिया का फल कर्म पर पड़ता है। दूसरा है अकर्मक क्रिया। जो क्रियाएं बिना कर्म के संपन्न हो यानी कि आपको जिसमें कर्म नहीं मिलता उन्हें अकर्मक क्रिया कहते हैं। जैसे बच्चा रो रहा है, इसमें बच्चा जो है वो आपका संज्ञा है। ठीक है, रो रहा है जो है वो क्रिया है। मिल गया। अब कुछ बचा इसके अंदर? कुछ भी नहीं बचा, तो यानी कि कर्म है ही नहीं, तो अकर्मक क्रिया हो गया। तो इस वाक्य में क्रिया के साथ कर्म का प्रयोग नहीं हुआ है, अतः यह अकर्मक क्रिया है। जैसे डरना, बैठना, भागना, दौड़ना, सोना, जागना, रोना, हंसना आदि ये अकर्मक क्रियाएं हैं। अकर्मक क्रिया में क्रिया का फल सीधे कर्ता पर पड़ता है। चलिए सकर्मक और अकर्मक क्रिया की पहचान समझ लेते हैं। ठीक है, तो बच्चों क्रिया के साथ क्या या किसे लगाकर प्रश्न पूछने पर यदि उत्तर मिले तो वह क्रिया सकर्मक होगी। यदि उत्तर ना मिले तो क्रिया अकर्मक होगी। जैसे माता जी ने घर सजाया, तो माता जी ने क्या सजाया? घर। तो यहाँ क्रिया सकर्मक है। ठीक है, आपको कर्म मिल गया तो सकर्मक क्रिया हो गई। जोकर हंसता है, जोकर क्या हंसता है? कोई उत्तर नहीं मिला, तो क्रिया अकर्मक है यानी कि इसमें कर्म है ही नहीं। तो समझ में आ गया आपको क्रिया किसे कहते हैं। क्रिया के दोनों भेद जान लिए हमने। चलिए एक बार आपके अभ्यास के लिए इसे दोहरा लेते हैं। तो आओ दोहराएं। इस अध्याय में पढ़ा बच्चों हमने कि काम के होने के बारे में बताने वाले शब्द क्रिया होते हैं। क्रिया के बिना वाक्य पूरा नहीं होता। क्रिया दो प्रकार की होती है, अकर्मक क्रिया और सकर्मक क्रिया। क्या या किसे लगाकर क्रिया की पहचान की जा सकती है।
तो चलिए अब क्या करना है भाई हमें, अब हमें बढ़ना है अभ्यास प्रश्नों की ओर। तो आओ अभ्यास करें बच्चों। ये सारे अभ्यास प्रश्न जो हमारे समक्ष हैं वो सारे एनईपी के अनुसार है। एनईपी यानी कि हमारी न्यू एजुकेशन पॉलिसी जो हमें समझाती है मज़े मज़े में पढ़ना और ढेर सारा ज्ञान एकत्रित करना। इतने सरल प्रश्न हमारे सामने हैं कि आप चुटकी में उनका उत्तर दे देंगे, ये मुझे पूरी उम्मीद है। यही तो बताती है हमारी एनईपी, मज़े मज़े में पढ़ाई करो। तो चलिए फिर हो जाए मज़े मज़े में प्रश्न। तो पहले प्रश्न आ रहे हैं मौखिक प्रश्न, ज़रा बताइए इनके उत्तर मौखिक देने हैं, लिखित नहीं। पहला है क्रिया क्या है, क्रिया के मूल रूप को क्या कहते हैं। क्रिया काम करने को कहते हैं, काम करने वाले शब्दों को क्रिया कहा जाता है। क्रिया के मूल रूप को धातु कहते हैं जिसमें हम ना प्रत्यय जोड़कर क्रिया शब्द बनाते हैं। अगला है क्रिया के दोनों भेदों को उदाहरण से ही समझाइए। क्रिया के दो भेद होते हैं, अकर्मक क्रिया और सकर्मक क्रिया। अकर्मक क्रिया राहुल खाता है, इसमें राहुल संज्ञा है, खाता है क्रिया है, इसके अंदर कर्म नहीं है, तो ये अकर्मक क्रिया है। ठीक है। तो अब है सकर्मक क्रिया। सकर्मक क्रिया जो कर्म के साथ हो। ठीक है। राहुल ने मीठे फल खाए, तो राहुल संज्ञा है, मीठे विशेषण है, खाए क्रिया है। अब फल कैसे थे, मीठे, तो आपको कर्म मिल गया, इसमें मिला ना, तो ये सकर्मक क्रिया का उदाहरण हुआ। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्रिया की पहचान हम कैसे कर सकते हैं। तो क्रिया की पहचान हम क्या और किसे लगाकर प्रश्न पूछकर कर सकते हैं। ठीक है। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। सही कर्म पर चिन्ह लगाओ, यानी कि सही पर निशान लगाना है अपने राइट का। ठीक है। जो सही कर्म है उस पर राइट टिक करना है। आपको दिया गया है वाक्य जिसमें एक ब्लैंक है, 3 ऑप्शन है नीचे, सही ऑप्शन टिक करके ब्लैंक फिल करो। फर्स्ट वाक्य, अनामिका ने बहुत सुंदर डैश लिखी, पत्र कविता लेख। अनामिका ने बहुत सुंदर कविता लिखी, सेकंड ऑप्शन इज राइट। नेक्स्ट इज, पेड़ पर बंदर डैश खा रहे हैं, पत्ते फल फूल। पेड़ पर बंदर फल खा रहे हैं, सेकंड ऑप्शन। नेक्स्ट, मित्रों ने मुझे डैश दिए, पुरस्कार पुस्तकें उपहार। तो मित्रों ने मुझे उपहार दिए, थर्ड ऑप्शन इज राइट। नेक्स्ट इज, बच्चे ने उसका डैश पकड़ लिया, नाक हाथ उंगली। बच्चे ने उसका हाथ पकड़ लिया, सेकंड ऑप्शन इज राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन इज, कोष्टक में दी हुई क्रिया के सही रूप से वाक्य पूरे करो। ठीक है। ये ब्लैंक फिल करना है, यहाँ पर आपको दिया गया है क्रिया, उसका सही रूप लिखना है। तो पहला वाक्य है, मेरी बातें सुनकर अमित डैश लगा, हंसना का। मेरी बातें सुनकर अमित हंसने लगा, हंसने लगा। ठीक है, हंसने लगा। कौन हंसने लगा, अमित। नेक्स्ट है, अध्यापिका डैश रही है, पढ़ाना। तो अध्यापिका पढ़ा रही है, यहाँ लिखेंगे हम पढ़ा रही है। नेक्स्ट है, बच्चे मैदान में डैश रहे हैं, खेलना। तो बच्चे मैदान में खेल रहे हैं, यहाँ लिख देंगे हम खेल रहे हैं। नेक्स्ट इज, कल वर्षा डैश थी, होना। कल वर्षा हुई थी। ठीक है, तो यहाँ लिख देंगे कल वर्षा हुई थी। लो, ये भी कंप्लीट। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्रिया संबंधी अशुद्धियाँ ठीक करके वाक्य पुनः लिखें। ठीक है, क्रिया संबंधी अशुद्धि है वो ठीक करना है और वाक्य फिर लिखना है। ठीक है। तो पहला वाक्य है बच्चों, पक्षी चहचहा रहे हैं। तो इसमें पक्षी हैं बहुत सारे, तो है में बिंदु आना चाहिए, बिंदु से बहुवचन का पता लगता है। ठीक है, आपकी क्रिया बहुवचन में होनी चाहिए। नेक्स्ट है, यह गाड़ी प्रातः 5 बजे जाएगा। तो जाएगा की जगह जाएगी आना था, जाएगी, प्रातः 5 बजे जाएगी। नेक्स्ट इज, लड़कियां क्रिकेट खेली हैं। लड़कियां क्रिकेट खेलती हैं, खेलती हैं। नेक्स्ट इज, तितलियां फूलों पर बैठी हैं। इसमें भी है बहुवचन में आएगा। ठीक है, बिंदु आएगा है में। बहुवचन में जब क्रिया होती है तो आपके है में बिंदु आता है। तितलियां फूलों पर बैठी हैं। नेक्स्ट है, 5वां प्रश्न है इसमें बच्चों, नीचे लिखे वाक्यों में से कर्ता और क्रिया शब्द छाट कर सभी शीर्षक के नीचे लिखो। तो क्या छाटना आपने, कर्ता और क्रिया। ठीक है, दादाजी आ गए,
तो इसमें कर्ता कौन है? दादाजी, यानी कि काम कौन करा? दादाजी के द्वारा हुआ, तो दादाजी कर्ता है। क्रिया क्या है? आ गए। नेक्स्ट इज मोहित खा रहा है। मोहित है कर्ता और खा रहा है क्रिया। ठीक है। नेक्स्ट है बादल बरसते हैं। बादल है कर्ता और बरसते हैं क्रिया। नेक्स्ट है सूर्य चमकता है। इसमें सूर्य जो है वो है कर्ता और चमकता है वो है क्रिया। नेक्स्ट क्वेश्चन, रचनात्मक कार्य यानी कि क्रिएटिव वर्क। बच्चों, रचनात्मक कार्य हमारे लाइफ का अहम हिस्सा है। इससे हम क्रिएटिव बनते हैं, हमारे अंदर पावर आती है, शक्ति बढ़ती है। तो चलिए जाने कौन सा प्रश्न है ये। अपनी अभ्यास पुस्तिका में सकर्मक क्रिया और अकर्मक क्रिया के बीच अंतर लिखिए। ठीक है, आप बताएंगे। सकर्मक क्रिया यानी कर्म के साथ, अर्थात जिस वाक्य में कर्म की मौजूदगी होती है वो सकर्मक क्रिया होती है। और अकर्मक क्रिया यानी कि कर्म रहित, अर्थात जिस वाक्य में क्रिया कर्म के बिना संपन्न होती है वो अकर्मक क्रिया होती है। ठीक है। तो अगला प्रश्न है आपका जीवन मूल्य प्रश्न। जीवन मूल्य प्रश्न हमारे जीवन के मूल्यों पर आधारित होते हैं। इससे हमें सीख मिलती है जीवन में आगे बढ़ने की। प्रश्न है बच्चों, काम करना या होना क्रिया है। हम कैसी क्रियाएं करके स्वयं को ऊंचा उठा सकते हैं? 5 बातें बताएं। तो आपने 5 अच्छी बातें इसमें बतानी है, आप कैसे काम करके स्वयं को ऊंचा उठा सकते हैं। तो मेरे अनुसार तो सबसे पहले सहयोग करके आप अपने को ऊंचा उठा सकते हैं। इससे क्या होगा? मित्रों की संख्या जीवन में बढ़ेगी, अच्छे लोगों की संख्या जीवन में बढ़ेगी जो आपका सही मार्गदर्शन कर पाएंगे। ठीक है। दूसरों की मदद करके, दूसरों के साथ अच्छा व्यवहार करके, जीवन में साफ सफाई का ध्यान रख के, इस तरह 5 बातें आप लिखेंगे अच्छी और सुंदर सुलेख के साथ। ठीक है। तो कैसा लगा अध्याय आपको? और प्रश्न तो बहुत ही मनोरंजक थे, सारे एनईपी के अनुसार थे, इसीलिए तो आपने फटाफट कर दिए। इसीलिए तो कहा गया बच्चों, हमारी न्यू एजुकेशन पॉलिसी बताती है मज़े मज़े में सीखो। तो आपने मज़े मज़े में प्रश्नों के उत्तर भी दे दिए और पाठ भी आपको पूरी तरह समझ में आ गया। अब क्या करना है? अभ्यास तो करना ही है। तो आज से ही शुरू कर दीजिए इसका अभ्यास कार्य। ठीक है ना? तो इसका अभ्यास कार्य आप स्वयं कीजिए।